हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्दी लाइफ। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। देखिए, खांसी दो प्रकार की होती है, एक ड्राई कफ और दूसरी वेट कफ। मैं आपको सूखी खांसी जो है ड्राई कफ, उसके बारे में बताऊंगी। एक सिंगल एक्यूप्रेशर पॉइंट जिससे आप घर में बैठकर ही अपने आप को ठीक कर सकते हो। देखिए, ड्राई कफ जो है उसके लिए पहले हम इसका कारण जान लेते हैं कि ड्राई कफ होता कैसे है, क्यों होता है हमें। इसका कारण है, एक तो होता है पोल्यूशन और दूसरा कारण होता है इसका एलर्जी। हमें किसी तरह की एलर्जी होती है तब भी हमें ड्राई कफ होता है। ड्राई कफ को ठीक करने के लिए मैं आपको एक सिंगल एक्यूप्रेशर पॉइंट बताने लगी हूँ। आप ध्यान से देखिए। देखिए, हमारी जो फर्स्ट फिंगर है हमारी, इस पर जो फर्स्ट जॉइंट है हमारा, ये फर्स्ट जॉइंट है ना, फर्स्ट फिंगर पर फर्स्ट जॉइंट, इसके ऊपर बिल्कुल देखिए, इसके बिल्कुल ऊपर जो है हमारा ड्राई कफ को ठीक करने के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट, जिससे हमारा ड्राई कफ ठीक होगा। इसको हम पहले स्टिमुलेट कर लेंगे ऐसे, ठीक है। स्टिमुलेट करके फिर इसके ऊपर हम कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, इसके लिए हमें पेपर टेप चाहिए और मेथी के दाने, ठीक है। इस पॉइंट के ऊपर क्या करेंगे हम, जो पेपर टेप है उसके ऊपर हमने मेथी के दाने जो है लगा लिए और इसको हमने इस पॉइंट के ऊपर लगा दिया, ठीक है। इसको हमने ऐसे लगा दिया, उसको दबाते भी रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर बाद पॉइंट को हम, जिससे कि प्रेशर से जल्दी इसको आराम आए, रिलीफ मिले। और इसको हम रात को लगा के सोना है, 8 से 10 घंटे इसको हमने रात को लगा के रखना है, सुबह इसको हमने उतार देना है। और इसको हम जब लगातार करेंगे तो हमारा ड्राई कफ है वो जल्दी ही ठीक हो जाएगा। सेकंड है, देखो अब मैं आपको बता रही हूँ वेट कफ के बारे में। वेट कफ जो है, वेट कफ यानी बलगम वाली खांसी। बलगम वाली खांसी जो है हमें क्यों होती है, वो हमें किसी इन्फेक्शन के कारण होती है, जैसे वायरल फीवर हो गया, ठीक है, वायरल हो गया, जहाँ कॉमन कोल्ड हो गया, तब भी हमें वेट कफ हो जाता है। उसको ठीक करने के लिए भी एक सिंगल एक्यूप्रेशर पॉइंट है जिसकी सहायता से आप ठीक हो सकते हो। उसके लिए भी हमने वही दोबारा से वैसे ही यूज करना, एक पेपर टेप ले ली, उस पर हमने मेथी के दाने लगा लिए, ठीक है। मेथी के दाने लगा लेने हमने उसके ऊपर। और पहले आप पॉइंट देख लीजिए कि हमारा पॉइंट कहाँ पर है, ठीक है। पहले आप वो देख लीजिए, जो हमारा वेट कफ के लिए पॉइंट है वो हमारा फर्स्ट फिंगर पर ही है, जो हमारा सेकंड जॉइंट है। सेकंड जॉइंट है ना हमारा फर्स्ट फिंगर पर, ये हमारा वेट कफ के लिए एक्यूप्रेशर पॉइंट है। ये बहुत बढ़िया पॉइंट है जिससे कि हमारी जो बलगम वाली खांसी है वो ठीक हो जाएगी। इसको भी हमने स्टिमुलाइज करना है पहले, ठीक है। इसको हम स्टिमुलाइज करेंगे, एक्टिवेट कर लेंगे पहले, उसके बाद हमने इसके ऊपर भी पेपर टेप, और पेपर टेप के ऊपर हमने मेथी दाना लगाया है, ठीक है। मेथी दाना जो है वो हमने लगा लिया है, इसको हमने इस पॉइंट के ऊपर बिल्कुल लगा देना है, ठीक है। इससे क्या होगा, ये दोनों हाथों में, हमारे दोनों पॉइंट्स हैं दोनों हाथों में। इसको भी हमने रात को लगा के रखना 8 से 10 घंटे, ठीक है। इसको जब हम लगा के देखेंगे 8 से 10 घंटे, थोड़े दिन हम लगातार इसको हम अप्लाई करेंगे, थोड़े दिन लगातार लगाएंगे इस पॉइंट्स को हम, तो हम देखेंगे आप कि खांसी में रिलीफ हो रहा है, धीरे धीरे बिल्कुल ठीक होने लग गई है। आप
आप इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो, आपको इससे कुछ फ़ायदा हुआ हो, तो प्लीज़ इसको आप आगे शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मेरी और वीडियोस भी जब भी मैं बनाऊं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और आपने इसको शेयर करना आगे अपने फ्रेंड सर्कल में और अपने रिश्तेदारों में, जिससे कि सभी को इसका लाभ प्राप्त हो सके। थैंक यू।